इस खबर के पेश करता है अजलान टूर्स एंड ट्रैवल्स हज एंड उमरा ग्रुप आकाश नगर अंबरपेट हैदराबाद डी कैफे स्टूडियो अ स्टूडियो थीम कैफे बिन ज़ैद मनी ट्रांसफर सेंड एंड रिसीव मनी अराउंड द वर्ल्ड इन मिनट्स सर आई स्टैंड टू अपोज द प्रेजिडेंट रूल बिकॉज इट इज वायोलेशन ऑफ आर्टिकल 370 दैट इज वेरी क्लियर सर दैट बाय एक्सटेंडिंग प्रेजिडेंट रूल दिस गवर्नमेंट इज वायोलेटिंग आर्टिकल 370 सेकेंड पॉइंट विच आई वॉन्ट टू नो फ्रॉम द ऑनरेबल होम मिनिस्टर who yesterday was in Jammu Kashmir, he looked very handsome over there by wearing that pagadi of Bakrawal. I want to know from the Honorable Home Minister that what is the definition of peace in his approach or in his thinking? Do we want a peace of a graveyard or do we want a peace of a mind? What we are seeing now in Kashmir Valley is the peace of a graveyard. That will not sustain us, yes? That is part of our country, it will definitely be. But how do you bring the peace of mind? For example, when the Home Minister was there yesterday, the whole valley was closed. Is that the definition of peace? I'll tell you why. The traffic, please listen, sir. The traffic advisory that was issued by the governor, not a single person could come out of his house. Because the Home Minister was in town. Is that peace? No. And when you talk about that strike was not called, yes, when last time when Mr. Rajnath Singh as the Home Minister went, there was no strike. Thirdly, I want to know from the Honorable Home Minister that will he accept the talks offer given by Mirwaz Farooq? He has given all his branch. Will this government take it forward? Fifthly, sir, I want to know from the Honorable Home Minister that your spokesperson had said that we are dissolving this government because of Shujaat Bukhari's death. Can you please tell us what has been the progress in Shujaat Bukhari's murder investigation? Are you going to say that because we have killed that Jat, a militant, a terrorist, Shujaat Bukhari's investigation is over? May I know from the Honorable Home Minister what is that, sir? And lastly, sir, I want to know from the Honorable Home Minister, can you give a list of how many Kashmiri Muslim officers are working? And the reason I say that is this, that the list clearly shows that 68% and 28%. And last point, what is this theory about delimitation? One honorable member said about that it is tilted towards Kashmir. I respectfully submit that there are 15 lakh more people living in the valley, sir. I'm submitting, completely. 15 lakh people living more in the valley. Are you for delimitation? And lastly, can you please tell us how many Kashmiri pundits have you taken in last 5 years? Please tell the house. Because, sir, this has been election issue. You use 370, you use Kashmiri pundits to beat us, to create an atmosphere of fear. Sir, I'm concluding, sir. Lastly, sir, these are my important questions I want to know from the Honorable Home Minister. And please bring peace of mind, not peace of graveyard. And there are so many IED attacks. From 2005, 73 security personnel died during your rule. 87 locals have been killed. We want to know what is your position on the shooting of boys, sir. Sir, this has to be answered by the Honorable Home Minister. शासन लगा है, जमुरियत की बात की जाती है, राज्यपाल शासन लगा है, लोकतंत्र का गला घोंट दिया। मान्य अध्यक्ष जी, अभी ये बात कर रहे हैं, मैं जरा उनको बताना चाहता हूँ। लोकतंत्र का गला घोंटने का प्रयास किसने किया? हमने तो विशिष्ट परिस्थिति के आधार पर राष्ट्रपति शासन में मगर सदस्यों की जानकारी के रहे इसलिए आपके माध्यम से सदन के पटल पर मैं रखना चाहता हूं इस देश में अब तक आज होगा उसके बाद 133 हो जाएंगे 132 बार धारा 356 का उपयोग किया गया 132 बार में से 93 बार कांग्रेस पार्टी के द्वारा आज वो हमें लोकतंत्र सिखाएंगे पर क्यों डाल रहे हैं राष्ट्रपति शासन एक विशिष्ट परिस्थिति है आपने तो चुनी हुई 20-20 सरकारों को 356 के तहत एक दिन के अंदर राजनीतिक उद्देश्य के लिए किया था हमने कभी 356 का उपयोग राजनीतिक उद्देश्य के लिए नहीं किया मैं बताना चाहता हूं बहन मीनाक्षी लेखी ने कहा 600 से ज्यादा रियासतें थी राजे रजवाड़े थे ऐसा प्रॉब्लम ओवैसी जी चले गए मुझे सुनने के लिए नहीं बैठे ऐसा प्रॉब्लम हैदराबाद में भी हुआ था भी मजलिस ने किया था
ऐसा प्रॉब्लम जूनागढ़ में भी हुआ था, मगर ये दोनों प्रॉब्लम सरदार पटेल टैकल कर रहे थे। आज हैदराबाद और जूनागढ़ भारत का हिस्सा। ओवैसी साहब अच्छा हो गए आगे, ओवैसी जी ने भी कहा चुनाव कराने चाहिए, शंका उत्पन्न होती। माननीय अध्यक्ष जी, चुनाव कराए गए 57 में, चुनाव कराए गए 62 में, चुनाव कराए गए 67 में, शंका क्यों उत्पन्न होती है? उसका मूल वही है, क्योंकि सारे के सारे चुनाव फर्जी करा गए, जिसमें जम्मू कश्मीर की जनता को वोट नहीं दी। हमारी सरकार नहीं थी माननीय अध्यक्ष जी, हमारी सरकार नहीं थी, ना 57 में थी, ना 62 में थी, ना 67 में थी। ये तीनों चुनाव डेमोक्रेसी के नाम पर मजाक, और वहीं से जम्मू कश्मीर की जनता के मन में इस शंका का बीज आरोपित हुआ है, जो आज बड़ा पेड़ बनकर, दरख बनकर खड़ा है। हम टुकड़े टुकड़े गैंग के मेंबर नहीं है, जो भारत को तोड़ना है, तोड़ना चाहते हैं, उनके मन में डर होना है। मैं ये नहीं कहता जम्मू कश्मीर की आवाम के मन में डर होना है। हमने तो उनको देश भर में घुमाया, बच्चों को नौकरियां, मैं बाद में आऊंगा क्या क्या किया है, बच्चों को नौकरियां देने की शुरुआत की, कोर्टों को एस्टेब्लिश किया, स्कूलों को फंक्शनिंग में लाए, उनकी शिक्षा की व्यवस्था करी, मिड डे मील उन तक पहुंचता रहा। आज जम्मू कश्मीर की घाटी की विधवा बहनों तक विधवा सहाय पेंशन पहुंच रही है। माननीय अध्यक्ष, एक बूढ़े कश्मीरी को बुढ़ापे का पेंशन मिल रहा है। माननीय अध्यक्ष, उनको आज प्रधानमंत्री जी का कार्ड मिल गया है, जिससे 5 लाख तक की दवाई वो फ्री ऑफ कॉस्ट। उनके घर में उन्होंने गैस के सिलेंडर का स्वप्न नहीं देखा था, आज उसके घर में गैस का सिलेंडर पहुंचा है, शौचालय पहुंचा है। माननीय अध्यक्ष जी, हम डर पैदा करना नहीं चाहते। जम्मू कश्मीर के अवाम को हम हमारा मानते हैं, हमारी है, हमारे भाई हैं, हमारी बहनें हैं, हम गले से लगाना चाहते हैं, मगर आपने जो शंका का पर्दा डाला है, वो हटाने में हमें तकलीफ पड़ रही है। माननीय अध्यक्ष जी, कहते हैं सिचुएशन पर कंट्रोल नहीं। हमने साहब तारीख के अंदर बहुत सारे चुनाव देखे हैं, जिसमें असेंबली के चुनाव में, पार्लियामेंट के चुनाव के अंदर खून की नदियां बही, सैकड़ों लोग मारे गए, 40,000 पदों के 4,000 गांवों में चुनाव हुआ, खून का कतरा भी जम्मू कश्मीर की जन्मभूमि पर नहीं। और आप कह रहे हैं कंट्रोल नहीं, अभी लोकसभा चुनाव हुआ, एक खून का कतरा भी जम्मू कश्मीर की जमीन पर नहीं गिरा, और आप कह रहे हैं कंट्रोल नहीं। कंट्रोल है, मगर ये कंट्रोल आपको पसंद नहीं, क्योंकि आपका देखने का नजरिया अलग है, हमारा देखने का नजरिया अलग है। कश्मीरियत देश का विरोध करने में नहीं है, कश्मीरियत देश के साथ जुड़े रहने में है, कश्मीरियत कश्मीर की भलाई के अंदर है, कश्मीरियत कश्मीर की संस्कृति को तवज्जो देने की। कितने सूफीज्म को भगाया, कितने कश्मीरी पंडितों को भगाया, ये कश्मीर की संस्कृति का हिस्सा नहीं है क्या? कहां गए सूफी, कहां गए? मैं पूछना चाहता हूं, जो हम पर सवाल करते हैं उनको पूछना चाहता हूं, कहां है सूफी? माननीय अध्यक्ष जी, कश्मीर की संस्कृति की हम रक्षा करने के लिए कटिबद्ध है। आपके माध्यम से पूरे सदन को और देश की जनता को मैं आश्वस्त करना चाहता हूं, कश्मीरियत जरा भी डाइल्यूट नहीं होगी, ये हमारा कहना। ओवैसी साहब ने कहा कि डिलिमिटेशन का क्या करोगे, अरे चले गए छोड़ दो, चलो। ओवैसी साहब ने ये भी पूछा था कि भाई इसके साथ चुनाव क्यों नहीं कराए गए, काफी मेंबरों ने भी पूछा कि लोकसभा के साथ चुनाव क्यों नहीं कराए गए। मैं इतना ही बताना चाहता हूं, लोकसभा की 6 सीट होती है, 6 प्रत्याशी होते हैं, जब असेंबली का चुनाव करते हैं तो ढेर सारी जगहों पर असेंबली के चुनाव होते हैं, ढेर सारे प्रत्याशी होते हैं, लोकसभा के साथ इन सबको सुरक्षा प्रदान करना संभव नहीं था। ढेर सारी सुरक्षा की ऊर्जा भारत विरोधियों को सुरक्षा देने में खर्च होती थी, अब उससे मुक्ति मिल गई है। चुनाव आयोग जब भी कहेगा हम तुरंत चुनाव करा लेंगे, इसकी आप जरा भी चिंता मत करिए, और कश्मीर के अंदर लोकतंत्र बहाल करना हमारी सरकार की जिम्मेदारी है, मगर हम तभी कर सकते हैं जब चुनाव आयोग हमें कहे। माननीय अध्यक्ष जी, अंत में मैं आपके माध्यम से पूरे सदन को अपील करना चाहता हूं कि ये जो दोनों बिल में लेकर मैं आया हूं, उसमें माननीय मनीष जी अब सुने, उसमें
दलगत राजनीति से ऊपर उठकर, विचारधारा से ऊपर उठकर इसका समर्थन करिए। यही विनंती करकर मेरी बात सुना। बिनफेद मनी ट्रांसफर पर पैसे हासिल करने और भेजने पर मिलेंगे अब इनाम। बेहतरीन सर्विस के लिए बिनफेद मनी ट्रांसफर जरूर तशरीफ लाए। गरम गर्मियों का ठंडा ठंडा ऑफर डी कैफे स्टूडियो पे मोजिटोस 140 की जगह सिर्फ 69 रुपीस में। अजवान टूर्स एंड ट्रेवल्स का स्पेशल हैच पैकेज सिर्फ 4.5 लाख रुपए में। जल्दी कीजिए।